नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर नितेश राज। आज हम बात करेंगे चिकन पॉक्स, जिसको कि हम छोटी माता भी बोलते हैं, और हर्पीस जोस्टर के बारे में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस वीडियो में हम पूरा डिटेल देखेंगे कि चिकन पॉक्स कैसे होता है, इसके क्या लक्षण हैं, इसका क्या प्रिवेंशन है, इसका क्या इलाज है, प्रेगनेंसी में दे सकते हैं कि नहीं, वैक्सीन क्या आता है, एक्टिव इम्यूनाइजेशन क्या है, पैसिव, तो पूरा डिटेल्स हम देखेंगे। और लास्ट में थोड़ा हम हर्पीस जोस्टर के बारे में भी जानकारी लेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले कि चिकन पॉक्स जो होता है एक वायरस से होता है जिसका नाम है वेरिशेला जोस्टर वायरस। वायरस एक ही है, आप देखिए नाम दो लिखा हुआ है, वेरिशेला जोस्टर, बट ये एक ही वायरस है, वेरिशेला जोस्टर वायरस। ये वेरिशेला इसलिए क्योंकि ये वेरिशेला मतलब चिकन पॉक्स भी कराता है, और जोस्टर मतलब कि ये हर्पीस जोस्टर भी कराता है, जो कि हम आगे देखेंगे और क्लियर हो जाएगा। तो ये जो वेरिशेला जोस्टर वायरस है एक तरह का डीएनए वायरस है, और ये ह्यूमन हर्पीस वायरस टाइप 3 के अंदर आता है। तो चलिए देखते हैं कि किन लोगों को जो है चिकन पॉक्स हो सकता है। दो लोग काफी रिस्क में रहते हैं। पहला कि जिनको कभी चिकन पॉक्स नहीं हुआ है, और दूसरा कि जो कभी भी वैक्सीन नहीं लिए हैं, उनको होने का चांस हमेशा बना रहता है। अब क्या सिम्टम्स आता है, तो देखिए कि अगर कोई भी पेशेंट जिसको कि चिकन पॉक्स हुआ था, उसके अगर कांटेक्ट में आप आते हैं, तो जिस दिन आप कांटेक्ट में आए उससे लेके 12 से 14 दिनों के बाद आपको सिम्टम डेवलप होगा। मतलब अगर आप 1 जनवरी को किसी आदमी से मिले जिनको कि चिकन पॉक्स था, तो आपको 12 से 14 जनवरी को आपको सिम्टम्स आएगा। और इसी को तो हम इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं, कि जब से वायरस एंटर किया, दूसरे के चलते एंटर किया आपके शरीर में, उनके साथ आप मुलाकात किए और उस समय जो है एंट्री हुआ, और जो पहला सिम्टम्स आया, इसी को इंक्यूबेशन पीरियड बोलते हैं। तो इसका इंक्यूबेशन पीरियड ऑब्वियसली आप बता सकते हैं कि 2 सप्ताह का है। तो इंक्यूबेशन पीरियड आ गया, पहला सिम्टम्स। तो वायरल सिम्टम्स क्या क्या आएगा इसमें, ऑब्वियसली आप बता सकते हैं कि बुखार आएगा, हेडेक आएगा, मैलेज होगा, अनइजीनेस लगेगा, या बदन दर्द करेगा। और इसमें एक खास बात की जो बुखार आया, मान लीजिए 14वां दिन, उसके 1 से 2 दिनों के बाद इसमें रैश आता है। ये रैश को ही देख के ज्यादातर डायग्नोसिस किया जाता है, कि रैश का नेचर देख के। अब जो रैश आता है ना, शुरुआत में देखिएगा मैक्यूल मतलब कि स्किन के लेवल पे ही रहेगा। उसके बाद थोड़ा सा वो उठ जाता है, डेट इज उसको हम पैप्यूल बोलते हैं। उसके बाद कुछ दिनों में देखेंगे कि उसके अंदर पानी भर जाएगा, और जो कि वेजाइकल बोलते हैं। और फिर उसके बाद जो है देखेंगे क्रस्टिंग होगा, स्कैब फॉर्मेशन हो जाएगा, वो सूखेगा। तो ये रैश का कैरेक्टरिस्टिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। और डायग्नोसिस बहुत ज्यादा क्या टेस्ट तो हम कराते ही नहीं है, क्लिनिकली हम उसको प्रूफ करते हैं कि ये चिकन पॉक्स है। रैशेस देख के पेशेंट का हिस्ट्री लेंगे कि किसी के कांटेक्ट में आए थे कि नहीं, आपने कभी वैक्सीनेशन लिया था कि नहीं, आपको कभी चिकन पॉक्स हुआ था कि नहीं। तो ये सब चीजों मैच करेंगे, बुखार भी आया था, रैश हुआ, तो दिस विल ओवरऑल आपको एक डेफिनेटिव डायग्नोसिस की तरफ ले जाएगा कि इनको चिकन पॉक्स हुआ था। अब यहीं पे एक सवाल आता है कि पेशेंट को हम आइसोलेट कर देते हैं, जिसको ये देखते हैं कि रैशेज निकलना शुरू हुआ और चिकन पॉक्स डायग्नोस हो गया, तो इसको आइसोलेट कर देते हैं, अलग रखते हैं। क्यों? क्योंकि इसी समय पीरियड ऑफ इन्फेक्टिविटी, मतलब ये जो पेशेंट है दूसरे को ट्रांसमिट करेगा ये डिजीज, काफी ज्यादा चांस रहता है। और इसमें भी खासकर जिस दिन रैश आया उससे 2 दिन पहले और उससे 5 दिन बाद, ये जो 1 सप्ताह का जो ड्यूरेशन है, 2 दिन पहले और 5 दिन बाद तक, ये सबसे ज्यादा इन्फेक्टिविटी इसका होता है, दूसरे को जो है ट्रांसमिट करने का चांस बहुत ज्यादा है। कभी कभी ये भी बोला जाता है कि इन्फेक्टिविटी के बारे में कि 5 दिनों के बाद तो बोल रहे हैं, 5 दिनों के बाद, या जब तक कि आपका जो ये जो ब्लिस्टर्स है, वेजाइकल्स है, ये क्रश न कर जाए, सूख न जाए, तब तक इन्फेक्टिविटी रहता है। तो या तो आप 5 दिन, या जब तक ये सूख। अब हम डायरेक्टली आते हैं कि इसका प्रिवेंशन क्या है, बचाव क्या है कि ये चिकन पॉक्स ना हो। तो बचाव है कि आपको वैक्सीन लेना होगा। अब वैक्सीन के साथ प्रॉब्लम है कि हमारा जो नेशनल इम्यूनाइजेशन शेड्यूल जो चलता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उसके अंदर जो है ये वेरिशेला जो वैक्सीन जो है इम्यूनाइजेशन, ये हमारा इंक्लूड नहीं है। MMR है, मतलब मीजल्स मम्प्स रूबेला है, बट वेरिशेला नहीं है। अलग से जो है प्राइवेट्स में इसको लिया जाता है, MMR भी करके आता है, मीजल्स मम्प्स रूबेला वेरिशेला। तो ये चारों का जो है एक साथ जो आता है, और ये आपको अलग से लेना पड़ेगा। और लेने का जो टाइम होता है 12 महीने से लेके 15 महीने के बीच में पहला डोज, और दूसरा डोज हम बोलते हैं कि 4 साल से लेके 6 साल के बीच में दूसरा, मतलब कि बूस्टर डोज लगता है। अब हम डायरेक्टली आते हैं कि आखिर इसमें ट्रीटमेंट क्या करें। तो ट्रीटमेंट जनरल सी बात है, आप खुद बता पाएंगे अच्छे से। वायरल फीवर है, वायरस से ही तो हुआ है, डीएनए वायरस वेरिशेला जोस्टर वायरस से हुआ है। ट्रीटमेंट क्या होगा?
तो ट्रीटमेंट ऑब्वियसली आपको मालूम है कि वायरल जो इलनेस है मैक्सिमम केसेस में सेल्फ लिमिटिंग है, मतलब खुद ब खुद ठीक हो जाता है। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट करते हैं, बुखार आता है या बदन दर्द होता है तो उसके लिए हम लोग पैरासीटामोल देते हैं। रेस्ट करने के लिए बोलते हैं, इसलिए कि वायरल जो फीवर है ना, किसी भी तरह का वायरल इन्फेक्शन अगर आप ज्यादा शरीर में एक्सर्शन होगा ना तो ये काफी जो है एक्सजरेट हो रहा बढ़ जाता है। तो और हम बोलेंगे ज्यादा से ज्यादा पानी पीजिए, ओआरएस लीजिए। रैसेज में प्रॉब्लम क्या है कि बहुत ज्यादा खुजली होता है, खुजली इचिंग जो है बहुत ज्यादा होता है और वहां कभी कभी जलन भी होता है। तो उसके लिए हम लोग बोलते हैं कि कैलामीन लोशन लगाइए या एंटी हिस्टामिनिक जो है लोकल जो ऑइंटमेंट जेल्स ये लगाइए। तो एक जो क्रीम जो कि लोशन जो है मैं बता रहा हूं हिस्टा कैलामीन करके होता है, इसके अंदर कैलामीन लोशन भी है, उस जो रैश को ठंडक पहुंचाएगा, इचिंग भी कम होगा और इसमें एंटी हिस्टामिनिक एंटी एलर्जिक भी मिला हुआ है, क्लोरफिनेरामिन मैलिएट मिला हुआ है, तो आपका खुजली भी कम होगा। अब खुजली पे हम इसलिए ज्यादा ध्यान दे रहे हैं क्योंकि अगर आप खरोचेंगे ना, क्योंकि आपको ऑब्वियसली इचिंग हो रही है, आप अगर उसको खोचेंगे तो उस कंडीशंस में फिर क्या होगा कि सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन उस जगह हो जाएगा। एक तो कि जो वेजाइकल बना है उससे वायरस भी निकलेगा और दूसरा पर्सन अगर टच में आएगा तो उनको भी होगा, तो इन्फेक्टिविटी थोड़ी बढ़ जाएगी। और दूसरा कि अगर आप उसको खरोचेंगे तो उसमें जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का चांसेस फिर बढ़ जाएगा। अब इससे क्या प्रॉब्लम होगा, सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा, हो सकता है कि जब स्कार बनेगा बाद में जो है आप देखेंगे कि वो स्कार जो है वो दाग छोड़ देगा और फिर आपके लिए। इसीलिए अगर आप चाहते हैं कि स्कार ना बने, वो धब्बा ना बने, तो 3 चीज जरूर कीजिएगा। पहला, सबसे फर्स्ट थिंग कि कभी भी उसको जो है इचिंग जो है मत कीजिए, नाखून हमेशा ट्रिम करके रखिए और खुजली नहीं कीजिए, उसको फोड़िए नहीं जो वेजाइकल है। दूसरा आपको करना है इस केस में कि जितनी जल्दी हो आप ट्रीटमेंट शुरू कर दे और खासकर एंटीवायरल ट्रीटमेंट आपको शुरू कर देना होगा अगर आप चाहते हैं कि वो स्कार ना बने। और तीसरा है कि वहां पे जो है एंटीबैक्टीरियल ऑइंटमेंट क्रीम वो भी लगा के रखें, क्योंकि आपको मालूम है कि अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होगा, एक तो अब वो जो है वेजाइकल बर्स्ट किया तो स्किन का ऊपर का लेयर का ब्रीच हुआ तो अंदर में गड्ढा हो सकता है और बैक्टीरिया क्या करता है, बहुत सारा एंजाइम रिलीज करता है। वो एंजाइम जो है स्किन को धीरे धीरे अंदर में सेपरेट करेगा और डीप तक चला जाए। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यहां आती है कि किस पेशेंट को हम एंटीवायरल ट्रीटमेंट देंगे और किस पेशेंट को हम नहीं देंगे। देखिए, अप टू 12 साल तक के बच्चों को अगर ये होता है, बच्चों में बहुत कॉमन है, ये जो चिकन पॉक्स है बहुत कॉमन है, तो 12 साल के बच्चों को अगर होता है और ऐसे कोई उनको और कोई बीमारी नहीं है, नॉर्मल हेल्दी बच्चा है, कुछ नहीं करने की जरूरत पड़ती है। सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट जो मैंने बताया, कैलामीन लोशन लीजिए, एंटी एलर्जिक टैबलेट भी दे सकते हैं, ज्यादा खुजली हो रहा है, नेल्स को क्रॉप कर दीजिए, पैरासीटामोल दीजिए, ओआरएस दीजिए, ज्यादा लिक्विड दीजिए, रेस्ट करने के लिए बोलिए, अलग रखिए, आइसोलेट कीजिए, सॉफ्ट डाइट दीजिए। डाइट में भी एक खासकर यहाँ मैं बोल दूं कि लोग बोलते हैं नॉन वेज नहीं खाना है, एक तरह से थोड़ा बहुत ये ठीक ही है, इसलिए बोला जाता है क्योंकि ऑलरेडी आप बीमार चल रहे हैं, शरीर में इन्फ्लामेशन है, इन्फेक्शन है, तो हार्ड चीज है ना, नॉन वेज चीज डाइजेस्ट करना भी काफी मुश्किल है और उसमें काफी एनर्जी खपत हो जाएगी और ऐसे ही शरीर का एनर्जी लेवल कम है। तो सॉफ्ट चीज खाइए, खिचड़ी टाइप का, ओट जो है वो दलिया टाइप का, तो ये सब चीजें आप खाइए जो कि सुपाच्य हो, आपको अच्छे से पचे, और ज्यादा से ज्यादा पानी और ओआरएस लीजिए। लेकिन कुछ कॉम्प्लिकेशंस हैं, कुछ अगर सिम्टम्स आपको देखने को मिला जो हम बोलते हैं कि अलार्मिंग सिम्टम्स है, जैसे कि उसको सांस लेने में तकलीफ हो रही है, मतलब कि न्यूमोनिया भी होने का चांस है, न्यूमोनिया की तरफ जा रहा है, वोमिटिंग हो रहा है उसको, या ब्रेन में जो है ब्रेन मैटर्स का जो है स्वेलिंग हुआ, इनकेफेलाइटिस अगर हो गया, काफी थका हुआ है, फीवर एकदम नहीं जा रहा है, तो कुछ जो अलार्मिंग साइन जो मैंने दिया है, अगर ये सब है तो वी हैव टू स्टार्ट द एंटीवायरल थेरेपी। अगर 12 साल से कम का भी बच्चा है तो शुरू करना पड़ेगा। अगर ये सब चीजें नहीं है, नॉर्मल कोर्स में थोड़ा बहुत फीवर है और बॉडी एक है, ये सब है, तो हमको देने की जरूरत नहीं। यहीं पे मैं आपको बताऊं कि अगर मैंने बोला कि 12 साल तक के बच्चों को, हेल्दी बच्चों को जरूरत नहीं पड़ती है जिनका इम्यूनिटी नॉर्मल है, बट बहुत 12 साल से कम के भी बच्चे ऐसे होते हैं जिनको इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी चलता है, जिनको नेफ्रोटिक सिंड्रोम है, ल्यूकीमिया है या कोई अदर बीमारी है, जिसमें जो है उनको इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी दिया जा रहा है, इम्यून सिस्टम को कमजोर करने वाली दवाइयां दी जा रही हैं और वो जरूरी है उनके उस बीमारी को रोकने के लिए। तो इस कंडीशंस में क्या करते हैं बच्चों के केस में, तो इस कंडीशंस में भी हमको उनको देना पड़ेगा एंटीवायरल थेरेपी।
और अगर छोटे बच्चे हैं तो फिर वो टैबलेट खाएंगे नहीं। हालांकि टैबलेट्स में डिस्पर्सिबल टैबलेट्स आता है, जैसे आप एसाइक्लोवीर का देखेंगे, बहुत एक कॉमन ब्रांड एसीवीर, तो उसका डिस्पर्सिबल डीटी लिखा हुआ रहेगा, डिस्पर्सिबल टैबलेट आप दे सकते हैं बॉडी वेट के हिसाब से। 20 मिलीग्राम पर केजी बॉडी वेट पर डोज चलता है। तो अगर हमको बच्चों को देना है, मान लीजिए कि 20 केजी का बच्चा है, तो 20 मिलीग्राम पर केजी पर डोज देना है और दिन में 4 बार या 5 बार, जो मैंने यहां दिया है, ऐसे देना है। तो इस 20 केजी के बच्चे को आप कितना देंगे एसाइक्लोवीर? तो 20 × 20 मतलब हो गया 400। और 400 का ये टैबलेट डिस्पर्सिबल नहीं खा पा रहा है, मान लीजिए बच्चा। डिस्पर्सिबल तो अच्छा होता है कि आप 1 चम्मच पानी में भी अगर उसको देंगे तो घुल जाएगा, या 1 कप पानी में देंगे तो घुल जाएगा, तो बच्चा पी लेगा। लेकिन नहीं पीना चाहेगा तो सिर्फ भी आता है एसाइक्लोवीर का, आप देखिएगा पावर उसका लिखा रहता है 400 मिलीग्राम। कितना ml में? पर 5 ml में, हर 5 ml में 400 मिलीग्राम होता है। और मैंने आपको बताया कि इस बच्चे का रिक्वायरमेंट है 20 केजी के बच्चे का 400 हर डोज में। अगर 4 बार देना है तो 400 400 400 400, 5 बार देना है तो फिर उसी तरह से 400 400, तो हर बार इसको आप 5 ml दे सकते हैं। तो ये सिरप का डोज हो गया। अब हम बात करते हैं कि 12 साल से ऊपर में, एडोलेसेंट में और एडल्ट्स में। यूजुअली एडोलेसेंट और एडल्ट्स में हम लोग जो है एंटीवायरल थेरेपी देते हैं। कारण क्या है कि इनमें जो है थोड़ा जो डिजीज का जो फॉर्म है वो थोड़ा सीवियर हो जाता है। अब हम क्या देते हैं इस केस में, खासकर किसको देते हैं? तो देखिए, खासकर हम उस एडल्ट्स को देते हैं जो ऑलरेडी इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, जिसका कुछ इम्यूनिटी ऑलरेडी कॉम्प्रोमाइज्ड है, या बहुत सारे कोमॉर्बिड प्रॉब्लम्स है। शुगर की काफ़ी दिनों से परेशानी है, किडनी फेलियर है, हार्ट फेलियर है, इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी चल रहा है, स्टेरॉयड ले रहा है, किसी कारण से मान लीजिए कि उसको ILD है, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज है, या नेफ्रोटिक सिंड्रोम है, नेफ्राइटिक सिंड्रोम है, मतलब SLE है। तो कोई ऐसा चीज है जिसके चलते वो इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी ले रहा है, जैसे कि रीनल ट्रांसप्लांट हो गया। तो ये सब अगर कंडीशन है तो इम्यूनिटी तो उसकी ऑलरेडी कमजोर है, तो इस पेशेंट को हमको एंटीवायरल थेरेपी देना ही होगा। और एंटीवायरल थेरेपी हम लोग 3 तरह का दे सकते हैं। चॉइस हम लोग जो है एसाइक्लोवीर देते हैं, डोजेज मैंने यहाँ दिया है, देखेंगे। एसाइक्लोवीर देते हैं 5 से 7 दिनों तक के लिए। उसके बाद जो है वैलासाइक्लोवीर भी देते हैं और फिर साइक्लोवीर भी देते हैं। साइक्लोवीर यूजुअली डोज में बताया हूँ 5 बार लेना पड़ता है, यही एक प्रॉब्लम है इसके साथ। और 800 मिलीग्राम करके एडल्ट्स के लिए 800 मिलीग्राम करके 5 बार लेना पड़ता है। वैलासाइक्लोवीर के साथ एक अच्छी बात यह है कि इसकी डोजिंग दिन में 3 बार ही है, लेकिन अगर अच्छी बात है तो एक खराब बात यह है कि इसका दाम काफ़ी ज़्यादा है। अगर एसाइक्लोवीर 30 रुपये पर टैबलेट पड़ेगा तो वैलासाइक्लोवीर लगभग 100 रुपये पर टैबलेट पड़ेगा। 3 बार लेना है और कितने दिन? कम से कम 5 दिन, तो 5 × 3 15, मतलब 1500 रुपया। तो हमको कॉस्ट तो देखना ही है। तो आप एसाइक्लोवीर भी दे सकते हैं, वैलासाइक्लोवीर भी दे सकते हैं। अगर कोई पेशेंट सीवियरली इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है तो इस कंडीशन में हमको IV एसाइक्लोवीर देने की भी जरूरत पड़ती है, और इसका मैंने डोज दिया है। और जब भी हम IV अगर एसाइक्लोवीर देते हैं तो हमको रीनल फंक्शन टेस्ट मॉनिटर करना पड़ता है, क्योंकि ये किडनी में जाके प्रेसिपिटेट करता है। तो कोई भी ऐसा दवा ना दे कि और जो है किडनी को इंजुरी करे। एक तो ये चल ही रहा है, तो इसके साथ में कोई और दवा ना दे जो किडनी को इंजुरी करे। और दूसरा है कि रेगुलर मॉनिटरिंग करते रहें आप रीनल फंक्शन टेस्ट। यहीं पे मैं बोलूं कि प्रेग्नेंट लेडी भी जो है इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज के कैटेगरी में आती है, क्योंकि ऑब्वियसली प्रेगनेंसी इज एन इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड स्टेज। तो अगर उनको भी होता है तो हमें देने की जरूरत पड़ती है। और प्रेगनेंसी में बहुत बार ये ट्रांसमिट भी हो जाएगा, बच्चों को भी हो जाता है। और कॉन्जेनाइटल वेरिसेला सिंड्रोम बोलते हैं, जो कि काफ़ी डेंजरस है। इसके जो आप देखेंगे कि आंखों में प्रॉब्लम या बर्थ डिफेक्ट होता है, तो ये सब प्रिवेंट करने के लिए ऑब्वियसली आपको मदर को देना पड़ेगा, और बच्चों में भी हमको शुरुआत करना पड़ता है दवा। अब यहीं पे एक बात बताऊंगा कि अगर एक बार आपको चिकन पॉक्स हो जाता है, यूजुअली हम मानते हैं मैक्सिमम ऑफ द केसेस में कि आपको लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी मिल चुकी है। लेकिन अब यहाँ एक प्रॉब्लम क्या होता है कि आपकी बॉडी से तो है ये चिकन पॉक्स जो है ओवरऑल ये आपका खत्म हो गया, रैश वैश सब खत्म, फीवर ओवर एवरीथिंग ओके। बट क्या होता है कि ये जो वायरस है जिसका नाम वेरिसेला जोस्टर वायरस है, ये क्या करता है कि आपके जो है न्यूरॉन सेल्स है, नर्व सेल्स में जाके जो है ये लैटेंट स्टेज में छिप जाता है। अब छिप जाता है और उसके बाद क्या होता है 10 साल बाद, 20 साल बाद या 40 साल बाद, जब आपका शरीर कमजोर होगा, इम्यूनिटी आपकी काफ़ी कमज़ोर हो जाएगी, या आप सपोज इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी शुरू हो गया आपका, या कोई और बीमारी हुआ जिसमें आपको स्टेरॉइड्स या इम्यूनोसप्रेसेंट, टैक्रोलीमा, साइक्लोस्पोरिन ये सब अगर चला, तो फिर से ये पनपेगा, मतलब फिर से ये उभर के आएगा। और इस बार जो ये नर्व में छिपा हुआ था, किस नर्व में छिप सकता है?
या तो क्रेनियल नर्व्स, ब्रेन में जो नर्व्स है वहां भी ये लैटेंट स्टेज में छिप सकता है, या स्पाइनल कॉर्ड के जो नर्व्स हैं उसमें भी ये छिप सकता है, डोरमेंट स्टेज में रह सकता है। अब ये जहां भी छिपा है और जहां से अगर वो निकलेगा तो उस जो नर्व का जो ट्रैक्ट है वहां पे ये डैमेज करेगा। अब नर्व के चलते जो है क्या क्या हो सकता है, जहां जहां नर्व सप्लाई है वहां आप देखेंगे कि ग्रुप्स में जो है वेसिकल्स, ब्लिस्टर मिलना शुरू होगा, और इसी को हम बोलते हैं हर्पीस जोस्टर या सिंगल्स बोलते हैं, SHINGLES। और सिंगल्स का एक खासियत ये है कि ये मिड लाइन को क्रॉस नहीं करेगा। आपको मालूम है कि अगर माथे की बात करें तो क्रेनियल नर्व्स है, तो एक तरफ राइट से और एक लेफ्ट से निकल रहा है। फिर इसी तरह अगर स्पाइनल नर्व्स की बात करें जो स्पाइनल कॉर्ड से निकल रहा है तो राइट और लेफ्ट से, तो अगर राइट वाले को पकड़ा है तो ये राइट के तरफ ही होगा और मिड लाइन को क्रॉस नहीं करेगा, उस तरफ नहीं जाएगा, क्योंकि उस तरफ का तो सप्लाई लेफ्ट वाले से है। तो राइट वाले का जहां तक सप्लाई है वहां तक ये ब्लिस्टर होगा और बहुत शार्प शूटिंग पेन होगा, जलन होगा, और ये ब्लिस्टर्स निकलते हैं। और आप देखेंगे कि ओल्ड एज में ये ज्यादा होता है क्योंकि ऑलरेडी इनकी इम्यूनिटी कंप्रोमाइज जाती है, और ये किसी भी व्यक्ति को चिकन पॉक्स हुआ था और ये सब कुछ क्योर हो गया और ये छिपा हुआ था वहां पे, और फिर से ये अपना रूप दिखाया जब आपका शरीर कमजोर हो गया। तो अब इसको हम बोलते हैं हर्पीस जोस्टर। अब इसका इलाज क्या है? अब एक चीज यहां ध्यान दीजिए कि अगर ये क्रेनियल नर्व्स, ब्रेन के अंदर वाले नर्व्स को पकड़ेगा तो जहां जहां ब्रेन वाला जो नर्व्स जा रहा है वहां वहां आपको ये प्रॉब्लम कर सकता है, वहां पे काफी डेंजरस हो सकता है। मान लीजिए कुछ क्रेनियल नर्व्स हैं जो आंखों को सप्लाई कर रहे हैं, या मैक्सिलरी एरिया, मैंडिबुलर एरिया, ट्राइजेमिनल नर्व जो होता है उसका डिवीजन होता है। तो अगर आंखों के, और ये बहुत बार आप देखेंगे कान को भी सप्लाई कर रहा है, तो हियरिंग लॉस हो सकता है, ब्लाइंडनेस हो सकता है। फेशियल नर्व को पकड़ा तो फेशियल पैरालिसिस भी हो सकता है। ब्लिस्टर तो निकला ही, साथ में ये सब भी देखने को मिलेगा। और अगर नीचे अगर बात करें स्पाइनल नर्व्स की, अगर यहां पे होता है तो आप देखेंगे कि जो है ब्लिस्टर बन के रह जाएगा, काफी दर्द होगा, काफी तकलीफ होगा, बुखार भी आ सकता है, जो अदर सिम्टम्स, वायरल सिम्टम्स, ये सब भी। तो इसका ट्रीटमेंट क्या करेंगे? तो आपको पता है कि ये जो जहां ये जिस नस के अंदर छिपा हुआ है वो जहां जहां जाएगा, जिस डर्मेटोम को वो सप्लाई करेगा वहां पे आपको रेडनेस और बहुत ज्यादा जो है ग्रुप्स में जो है वेसिकल्स मिलेगा, एंग्री लुकिंग बोलते हैं इसको, और काफी ज्यादा दर्द, शार्प शूटिंग पेन होगा। पेन रिलीफ करना है हमको, क्योंकि पेन बहुत ज्यादा होता है लोगों में, हमने देखा है खासकर ओल्ड एज पेशेंट को बहुत असहनीय पेन होता है। पेन रिलीफ करने के लिए आपको मालूम है कि दिस पेन इज रिलेटेड टू द नर्व्स। ऐसी दवाइयां देनी होगी जो नर्व्स पे काम करे, नर्व्स को जो है इरिटेशन को कम करे, खासकर प्रीगावालिन, गावापेंटिन, नॉरट्रिप्टिलिन, एमिट्रिप्टिलिन, ये सब आपको देना होगा। लोकल जो है जेल्स भी आते हैं प्रीगावालिन का, गावापेंटिन का, साथ में लिडोकेन या लिग्नोकेन जो बोलते हैं, जो जाइलोकेन नाम से मार्केट में आता है, लॉक्स 2%, लॉक्स 4%, ये दे देते हैं। बहुत बार तो अगर दर्द नहीं कमता है ना तो हम लोग पेशेंट को बोलते हैं कि सीधे जो है लॉक्स 2% जेल लाओ और पूरा वहां पे अच्छे से एक लेप लगा दो, क्योंकि काफी ज्यादा तकलीफ होती है, पेन किलर्स काम ही नहीं करता है, सुनता ही नहीं इस केस में। और इस केस में आपको 100% यू हैव टू गिव, आपको देना ही है एंटीवायरल ट्रीटमेंट, और दवा वही रहेगा एसाइक्लोविर, वेलासाइक्लोविर, फेमसाइक्लोविर। डोजिंग मैंने दिया है, ये आप देख लेंगे, ये आपको देना है। दवा इसलिए यहां पे देना है क्योंकि बहुत बार जो है इसके चलते फर्दर अगर चीज क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है। एक तो मैंने बताया कि अगर क्रेनियल नर्व्स को पकड़ेगा तो आंख में डैमेज, हियरिंग लॉस, फेशियल पैरालिसिस, ये सब सीवियरिटी को कम करने के लिए जो है एंटीवायरल थेरेपी शुरू करना होगा। एक और चीज, चिकन पॉक्स के केस में भी और सिंगल्स के केस में भी एंटीवायरल थेरेपी जितना जल्दी हो, जैसे ही रैश आया उसके 24 घंटे के अंदर आप शुरू कर देंगे तो बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेट नहीं कीजिए, अर्लियर दैट, मतलब जितना जल्दी आप शुरू कर दे, अर्लीस्ट पॉसिबल, उतना अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा। रैश आया 24 आवर्स के अंदर आप शुरू कर दीजिए। तो और इससे क्या होगा कि कॉम्प्लिकेशंस कम होगा, सीवियरिटी कम होगा, ड्यूरेशन कम हो जाएगा, जल्दी आप ठीक होंगे। और साथ में एक बहुत, मतलब एक जो कॉम्प्लिकेशंस होता है जिसको नाम बोलते हैं हम लोग पोस्ट हर्पिटिक न्यूरैल्जिया, मतलब आपका ये जोस्टर का रैश वैश सब कुछ खत्म हो गया, पूरा एकदम स्किन नॉर्मल हो गया सब कुछ, फिर भी आप देखिएगा कि आपको उस जगह में जलन, दर्द होता रहेगा। 3 महीने के बाद भी ऐसा प्रॉब्लम होता है जिसको हम बोलते हैं पोस्ट हर्पिटिक न्यूरैल्जिया। तो इसीलिए बोला जाता है कि आप जो है एंटीवायरल इनको शुरू करते हैं। एंटीबैक्टीरियल भी दे सकते हैं टू प्रिवेंट जो सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शंस। बहुत ज्यादा अगर देख रहे हैं कि वो मतलब रप्चर कर गया है और उससे निकल रहा है लिक्विड, तो हो सकता है इस कंडीशंस में आप
एंटीबायोटिक का भी जो है आप क्रीम दे दीजिए या एंटीबायोटिक टैबलेट भी चलाया जाएगा, और एंटीवायरल तो इस पेशेंट को चलेगा ही टू प्रिवेंट फ्यूचर कॉम्प्लिकेशंस और ये पोस्ट हर्पेटिक न्यूरैल्जिया। अब बात यही आती है कि क्या अगर चिकन पॉक्स किसी को हुआ और 10 से 20 साल 40 साल बाद क्या होना ही है सिंगल्स? ऐसा नहीं है। 1000 में 3 पेशेंट या 10 मैक्सिमम 10 से 12 पेशेंट 1000 में, 1000 लोग में जिनको कि चिकन पॉक्स हुआ उसमें देखा गया है कि 8-10 पेशेंट को ये होता है, और जिनका खासकर इम्यूनिटी काफी वीक है, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड है, या ऐसी दवाइयां चल रही हैं जिससे कि इम्यूनिटी कमजोर हो गई, इनका चांसेस ज्यादा है कि इनको सिंगल्स होगा। नहीं तो बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको कि चिकन पॉक्स हुआ और फिर उसके बाद उनको फिर सिंगल्स नहीं हुआ, वो नॉर्मल लाइफ लीड कर रहे हैं। अब यहीं पे क्वेश्चन आता है, खासकर जो ओल्ड एज के पेशेंट्स हैं जिनको कि आप सिंगल्स होता है, काफी तकलीफ होता है, आप देख रहे हैं कि अगर आंखों में पड़ा, ब्लाइंडनेस, हियरिंग लॉस, ये सब कर सकता है, फेशियल पैरालिसिस कर सकता है। तो अगर ओल्ड एज का पेशेंट है जिनको कि सपोज पहले चिकन पॉक्स हुआ था, तो उनको तो हमेशा डर लगा रहेगा कि ये सिंगल्स इनको निकल सकता है, जिसको हम हर्पिस जोस्टर बोलते हैं। तो इस कंडीशंस में ये इससे बचने के लिए क्या करें कि इनको सिंगल्स ना हो। इससे बचने के लिए इनको यही करना होगा कि स्पेशली ये हर्पिस जोस्टर सिंगल्स के लिए जो है अलग से वैक्सीन आती है, सिंग्रिक्स करके आती है ये वैक्सीन। ये वैक्सीन जो है आपको 2 डोज लेना पड़ेगा, ये आप लगवा सकते हैं, इसका मैंने यहाँ पे दिया है डोजिंग। ये करेंगे तो खासकर जो ओल्ड एज में एक एप्रीहेंशन रहता है कि कहीं हमको होगा और काफी तकलीफ होगी, तो उससे आप बच सकते हैं। तो देखिए कि एक ही वायरस है, वेरिसेला जोस्टर वायरस, बचपन के दिनों में आपको ये कर दिया इन्फेक्शन और वो हो गया चिकन पॉक्स। यही चिकन पॉक्स का जो वायरस, वेरिसेला जोस्टर वायरस, नर्व जो है डॉर्सल रूट गैंग्लियंस यहाँ पे जाके छिप गया, और फिर जब आपकी इम्यूनिटी कमजोर हुई तो फिर वो उभर के आया, और उस समय जो बीमारी किया उसका नाम हो गया हर्पिस जोस्टर या सिंगल्स। तो आप खुद समझ सकते हैं कि एक ही वायरस था, मतलब इनिशियल दिनों में, मतलब शुरुआत के दिनों में इसने चिकन पॉक्स किया, और आप अगर ओल्ड हो गए काफी और इम्यूनिटी कमजोर हुई तो यही वायरस रिएक्टिवेट होकर फिर आपको सिंगल्स किया या हर्पिस जोस्टर का। तो मेरा एक क्वेश्चन रहेगा आपसे कि अगर किसी व्यक्ति को पहले चिकन पॉक्स हुआ और 50 साल, मान लीजिए कि 60 साल के बाद उसी व्यक्ति को जो है ऑब्वियसली वो छिपा हुआ था वायरस, तो फिर से सिंगल्स हुआ हर्पिस जोस्टर, तो वो जो वेसिकल्स बना और मान लीजिए वो रप्चर किया या उसके कांटेक्ट में आया, टच में उसके फैमिली मेंबर्स आए, तो उसके फैमिली मेंबर्स को क्या होगा ये आप मुझे बताइएगा। उसके फैमिली मेंबर को सिंगल्स होगा, हर्पिस जोस्टर होगा या चिकन पॉक्स होगा, ये मुझे आप अपने कमेंट बॉक्स में बताएं। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आप इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले। थैंक यू सो मच। जय हिंद।